सब्सक्राइब करें पीके बाइक्स चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट हैवी बाइक्स की वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। This video is brought to you by New Park Trading Company and MB Trading Company. Check description for more information. अस्सलामुअलैकुम ब्यूटीफुल फ्रेंड्स, माय नेम इज असलान अहमद एंड यू आर वाचिंग पीके बाइक्स। तो फ्रेंड्स, आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं यामाहा R3 की फर्स्ट कॉपी यानी कि रेप्लिका का आज हम रिव्यू करेंगे और लास्ट में हम बात करेंगे इस बाइक की प्राइस के बारे में और लेंगे इस बाइक का थोड़ा सा डिमांड। तो फिलहाल आपका कीमती टाइम जाया किए बगैर हम चलते हैं अपने रिव्यू की तरफ। तो फ्रेंड्स, ये है आपके यामाहा R3 रेप्लिका की फर्स्ट लुक। आप ये देख सकते हैं, सबसे पहले आपको फ्रंट पर ऊपर एक DRL लाइट मिल जाती है जो कि एक येलो लाइट हमें दे रही होती है। उससे नीचे आपको अभी ये देख सकते हैं कि नीचे आपको ड्यूल लाइट्स मिल जाती हैं जिसमें आपको रेड कलर का टच दिया गया है और इसके टच जो रेड कलर की जो लाइट है इसमें आपको जो है एक अच्छी लाइट्स जो है वो मुहैया कर रही होती हैं। इसमें LEDs लगी होती हैं और इनका जो है फोकस कैसा होता है ये भी मैं आपको आगे जाकर चेक करवाऊँगा। और ये देख सकते हैं कि अभी इनकी ब्राइटनेस कैसी है, फ्रंट से आप इसको चेक कर सकते हैं। उसके अलावा फ्रेंड्स, आपको बताता चलूँ, नीचे आ जाए तो नीचे आप देख सकते हैं कि इसके एक सामने देखा जाए तो एक वाटर कूल रेडिएटर इसमें लगा हुआ है और जो फ्रंट के सस्पेंशन में कितना जो है इसमें फासला आ रहा होता है। फ्रंट पर आपको ब्लैक हार्ड मडगार्ड प्लास्टिक का मडगार्ड मिल जाता है और फ्रंट टायर की भी जो है आप ग्रिप वगैरह देख सकते हैं। उसके अलावा फ्रेंड्स, आपको बताता चलूँ, इसका जो फ्रंट का टायर है ये 110/70/17 अलॉय रिम्स के साथ है और उसमें आपको ड्यूल पिस्टन ड्यूल डिस्क ब्रेक्स मिल जाती हैं। इनके जो फ्रंट के टायर की जो डिस्क ब्रेक है उसका जो साइज़ है 280 mm इसका साइज़ मिल रहा होता है। उसके अलावा इसमें जो टायर यूज़ हो रहे होते हैं ये ट्यूबलेस टायर इसमें यूज़ हो रहे होते हैं। यहाँ पर अगर मैं इसके बैक टायर की बात करूँ तो ये आपको 150/70/17 अलॉय रिम्स के साथ आपको ये टायर मिल जाता है और यहाँ पर जो इसमें भी आपको ट्यूबलेस टायर यूज़ हो रहा होता है और जो डिस्क ब्रेक है वो सिंगल पिस्टन डिस्क ब्रेक आपको मिल रही होती है। तो फ्रेंड्स, अब बात कर लेते हैं इसके मीटर की। आपको बताता हूँ, इसका मैंने मीटर ऑन किया है। आप देख सकते हैं कि इसके मीटर ऑन होने के बाद ये कैसा रिएक्शन जो है इसका नज़र आ रहा होता है। ये भी डिपर ऑन करके दिखा रहा हूँ, अभी इंडिकेटर्स ऑन करके दिखा रहा हूँ। उसके अलावा बताता चलूँ, इस मीटर में आपको जो है ये आप देख सकते हैं कि मैं आपको अभी डिपर करके चेक करवा रहा हूँ। जैसे कि मैंने आपको पहले कहा था कि मैं आपको इसकी ब्राइटनेस दिखाऊंगा कि सामने आपको इसकी ब्राइटनेस कैसी नज़र आ रही होगी। उसके अलावा हमें इसके मीटर में क्या क्या ऑप्शन मिल जाते हैं, गियर इंडिकेटर मिल जाता है, ट्रिप मीटर मिल जाता है, ऑडोमीटर मिल जाता है, स्पीडोमीटर मिल जाता है, टाइम की ऑप्शन मिल जाती है, टैकोमीटर मिल जाता है। अगर मैं राइट ग्रिप की बात करूँ, यहाँ पर आपको जो है मीटर की लाइट हेडलाइट ऑन ऑफ की ऑप्शन आपको मिल जाती है। उसके अब ये देखिए, मैं आपको मीटर की लाइट जो है वो चलाकर भी चेक करवा रहा हूँ। बिल्कुल वाइट जो है इसमें लाइट है, ब्राइटनेस जो इसकी आ रही है वो वाइट आ रही होती है। काफ़ी अच्छी और ब्राइट लाइट इसमें जो है वो लगाई गई है। उसके अलावा फ्रेंड्स, इसका जो मीटर होता है ये एक वाटरप्रूफ मीटर होता है। यहाँ पर इसके अंदर पानी जाने का कोई खतरा नहीं होता और सबसे ऊपर आपको मिल जाता है किल स्विच रेड कलर का जो है। उसके अलावा नीचे आपको सेल्फ स्टार्ट की ऑप्शन मिल जाती है। उसके अलावा फ्रेंड्स, अगर मैं इसके लेफ्ट ग्रिप की बात करूँ तो सबसे ऊपर आपको ये जो बटन मैं प्रेस कर रहा हूँ ये इसकी डिपर का ऑप्शन आपको मिल जाता है एक्स्ट्रा से। उसके अलावा लाइट को अप्स एंड डाउन्स की ऑप्शन, ऑटो इंडिकेटर की ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल जाती है और इसको प्रेस करेंगे तो इंडिकेटर ऑफ हो जाएगा और नीचे आपको हॉर्न की ऑप्शन मिल जाती है। उसके अलावा फ्रेंड्स, जब हम बात करते हैं इसकी टैंकी की, आपको बताता हूँ इसकी टैंकी में आप 17 लीटर तक पेट्रोल डाल सकते हैं और इसकी जो एवरेज हमारे पास आ रही होती है 20 to 25 किलोमीटर पर लीटर के हिसाब से हमें इसकी एवरेज मिल रही होती है। और एक जो है सॉफ्ट सीट इसमें आपको लगाई गई है और इसकी जो सीट है उसमें आप देख सकते हैं कि ईजिली 2 बंदे बैठ सकते हैं। और बैक साइड से भी आप इस बाइक को देख सकते हैं। पूरी जो है मैं आपको इसकी अभी लुक दिखा रहा हूँ कि बैक साइड पर देखें कि टेल के अंदर जो है इसकी लाइट को है छुपाया गया है और तकून टाइप इसकी जो है टेल लाइट लगाई गई है। उसकी टेल लाइट में जो है LEDs का यूज़ किया गया, रेड कलर की जो लाइट है। उसके अलावा फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं इसके इंडिकेटर में अभी आपको इसके इंडिकेटर भी चलाकर चेक करूंगा कि इनकी कितनी ब्राइटनेस आ रही होती है। आप इसकी ये टेल लाइट देख सकते हैं, इसकी ब्राइटनेस वगैरह देख सकते हैं। उसके अलावा फ्रेंड्स, आप इसकी इंडिकेटर की ब्राइटनेस वगैरह भी देख सकते हैं जिसमें आपको जो है 3 LEDs जो है इसमें यूज़ की गई हैं और एक अच्छी ब्राइटनेस है। नीचे आ जाए तो आपको इसके बैक साइड पर जो है प्लास्टिक का मड गार्ड मिल जाता है और बैक टायर की जो है आप हार्ड ग्रिप वगैरह भी देख सकते हैं। उसके अलावा फ्रेंड्स, अब बात कर लेते हैं मेन इसके इंजन की। आपको बताता चलूँ फ्रेंड्स, इसका जो इंजन है ये ड्यूल सेल
सिलेंडर वाटर कूल इंजन है और ये ट्विन कार्बोरेटर के साथ आ रहा होता है और ये 250 सीसी इसका इंजन है। यहाँ पर अगर मैं इसकी कंप्रेशन रेशो की बात करूँ तो फ्रेंड्स इस इंजन की जो कंप्रेशन रेशो है ये 11.2:1 है और इसका जो फ्यूल कंजम्पशन सिस्टम है वो एक कार्बोरेटर बेस और ड्यूल कार्बोरेटर बेस इसमें सिस्टम आ रहा होता है और इसकी जो बोर है 61.2 mm इसका बोर है। अगर हम इसके स्ट्रोक की बात करें तो 72.5 mm इसका जो है स्ट्रोक है। इसके अलावा आपको बताता चलूँ फ्रेंड्स, इसकी आप ये देख सकते हैं अंदर से मैं आपको तकरीबन इंजन दिखाने की कोशिश करूँ। काफ़ी जो है इसके इंजन को हार्ड प्लास्टिक से कवर किया गया है और ये जो बाइक है ये 5 गियर्स के साथ आ रहा होता है और पहला गियर आगे लगता है, बाकी के 4 गियर जो है बैक साइड पर लगते हैं जिसे हम इजीली रिटर्न शिफ्ट कह रहे होते हैं। उसके अलावा आपको ये साइड स्टैंड मिल जाता है जो कि एक काफ़ी हैवी साइड स्टैंड इसमें लगाया गया है और आपको बताता चलूँ इसकी चेन और गरारी में आप देख सकते हैं यहाँ पर भी जो इसको कवर किया गया है, ये एक प्लास्टिक कवर, एक छोटा सा प्लास्टिक कवर लगाया गया है, लेकिन इसकी आप गरारी और चेन की क्वालिटी वगैरह भी देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स अब हम बैक को दिखाएंगे आपको थोड़ा सा नीचे से कि बाइक जो है नीचे से कैसा नज़र आता है और कंपनी जो है जोंगशन कंपनी ने इस बाइक को बनाया है और जोंगशन कंपनी कितना जो है इंटरेस्ट ले रही होती है किसी बाइक को बनाने में, तो ये पता लगेगा जब हम बाइक को देखेंगे नीचे से। तो आपको साथ साथ हम थोड़ी सी बात करेंगे इनकी डायमेंशंस के बारे में। तो आपको बताता चलूँ फ्रेंड्स, इस बाइक की जो लेंथ है ये 2080 mm इसकी लेंथ है और अगर मैं इसकी विड्थ की बात करूँ तो 810 mm इसकी विड्थ है और अगर मैं इसकी हाइट की बात करूँ तो 1125 यानी कि 1125 mm इसकी हाइट है और अगर मैं इसकी सीट हाइट की बात करूं तो यहाँ पर आपको 780 mm यानी कि 780 mm इसकी जो है सीट हाइट मिल जाती है। व्हील बेस की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर 1400 mm इसकी आपको जो है व्हील बेस मिल जाती है। तो आप ये नीचे से बाइक देख सकते हैं कि इसकी कैसी क्वालिटी है, कैसा है और आपने ड्यूल सिलेंडर है आगे से, मतलब आप देखेंगे 2 पाइप्स आ रहे होते हैं और उसको सिंगल करके बैक साइड पर जो है जहाँ पर आपका एग्जॉस्ट जो है सेट किया गया है। यहाँ पर आप इसकी क्वालिटी वगैरह देख सकते हैं। आपका इस बारे में क्या कहना है नीचे मुझे कमेंट्स करके आपने ज़रूर बताना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको ये चीज़ भी क्लियर करता जाऊँ कि इस बाइक की जो सस्पेंशन है हम थोड़ी सी इस बारे में बात कर लेते हैं। इसका जो फ्रंट सस्पेंशन है ये टेलीस्कोपिक फोर्स का आपके पास जो है सस्पेंशन आ रही होती है। इसके अलावा अगर मैं इसके रेयर सस्पेंशन की बात करूँ तो यहाँ पर आपको मिल जाता है मोनोशॉक एब्जॉर्बर, यहाँ पर आपको इसकी जो है ऑप्शन मिल जाती है। यहाँ पर सबसे ज़्यादा क्वेश्चन हमसे ये पूछा जाता है कि भाईजान इस बाइक की जो हॉर्स पावर है वो कितनी होने वाली है और इसकी जो टॉर्क है वो कितनी होने वाली है और इस बाइक की जो टॉप स्पीड है वो कितनी होने वाली है। यहाँ पर मैं आपको जो है बाइक स्टार्ट करने से पहले ये चीज़ क्लियर कर दूँ, साउंड सुनाने से पहले ये चीज़ क्लियर कर दूँ कि इस बाइक की जो हॉर्स पावर है ये 25.16 हमारे पास हॉर्स पावर आ रही होती है और इससे मैं टॉर्क की बात करूँ तो 19.16 इसकी जो न्यूटन मीटर हमें टॉर्क मिल रही होती है। उसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आपको बताता चलूँ इस बाइक की जो टॉप स्पीड है वो 140 किलोमीटर पर और के हिसाब से चलने की सलाहियत रख रहा होता है। तो यहाँ पर आप इस बाइक का जो है कूल डिज़ाइन देख लीजिए। डिज़ाइन ये इस बाइक को जो है तकरीबन जोंगशन वालों ने कॉपी किया है R3 के और इसकी क्या प्राइस है ये लास्ट में मैं आपको बताऊंगा। तो फिलहाल आपका कीमती टाइम है कि अभी हम जल्दी से इस बाइक को स्टार्ट करेंगे और चेक करेंगे इसके साउंड को। आपने मुझे नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताना है कि आपको इसका साउंड कैसा लगा। जब आप ये चीज़ बताएंगे, अपनी राय क्लियर करेंगे तो ही कोई डिसीजन बंदा ले सकता है इजीली और कंपनियाँ भी डिसीजन लेती हैं। तो फिलहाल हम इस बाइक को जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स आपने ये रिव्यू देखा, मैं उम्मीद करता हूँ रिव्यू तो आपको बहुत पसंद आएगा। यहाँ पर सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ इस बाइक की प्राइस के बारे में। तो आपको बताता चलूँ इस बाइक की जो प्राइस है वो है 4,50,000 रुपए। जी हाँ फ्रेंड्स, इस बाइक की जो प्राइस है 4.5 लाख रुपए इसकी प्राइस है। तो जब भी हम कोई रेप्लिका बाइक परचेज करने लगते हैं तो सबसे पहले हम सोचते हैं कि इसकी प्राइस क्या है और इसके पार्ट्स क्या होगा, इसके पार्ट्स अवेलेबल होंगे या नहीं। सबसे पहला हमारा क्वेश्चन ये होता है। तो यहाँ पर आपको बताता चलूं कि जब भी आप किसी भी डीलर से कोई भी बाइक परचेज करते हैं, चाहे वो रेप्लिका है या फिर कोई कंपनी उसे खुद यहाँ पर लॉन्च करवा रही होती है, जैसे कि हाई स्पीड वाले लॉन्च कर रहे होते हैं, सुपर पावर वाले लॉन्च कर रहे होते हैं या फिर कोई और कंपनी किसी भी बाइक को लॉन्च कर रही होती है, तो सबसे पहले हमने क्या चीज देखनी होती है, सबसे पहले ये देखें कि इसकी बैक एंड पर कौन सी कंपनी जो है काम कर रही होती है। तो यहाँ पर आपको ये चीज क्लियर कर दूं, वैसे तो बहुत सी चाइनीज कंपनियां जो काम कर रही होती है, लेकिन जो बेहतर कंपनीज है वो लिफान, लॉन्सिन और जोंगशन जैसी कंपनियां जो है वो सामने आती है, जिनकी बनाई हुई बाइक्स की जो क्वालिटी है उनका म्यार अपना आप बता रही होती है। उसके अलावा आपने ये चीज तो नोट की होगी कि चाइना में जब भी आप कोई चीज बनवाते हैं या फिर आप कोई ऑर्डर करते हैं
तो उनका एक क्वेश्चन आपके साथ ये होता है कि अगर आप अच्छे पैसे देंगे तो आपको अच्छी चीज मिलेगी, अगर आप पैसे कम देंगे तो आपको थोड़ी सी नाकिस क्वालिटी मिलेगी। ये चीज चाइना की किसी भी प्रोडक्ट में हमें देखने में मिल रही होती है। तो फ्रेंड्स, जब भी आप कोई ऐसा चाइनीज बाइक खरीदते हैं तो हमें जो है दो चीजें देखने में नजर आती हैं। इसमें या तो 3 पार्टीज काम कर रही होती हैं या फिर 2 पार्टीज काम कर रही होती हैं, या फिर कोई डीलर जो है अपने तौर पर बाइक आपको मंगवा कर दे रहा होता है, या फिर कोई कंपनी जो है वो पाकिस्तान में जो है बाइक लॉन्च करवा रही होती है। सबसे बड़ा मेन मसला हमारा यहाँ पर ये होता है कि हमें पार्ट्स की अवेलेबिलिटी होगी या नहीं। इस बाइक का आज मैंने रिव्यू किया है, यहाँ पर इस चीज का मैंने इनसे क्वेश्चन भी किया कि क्या पार्ट्स, अगर कोई भी इशू आता है पार्ट्स में तो क्या इसके पार्ट्स अवेलेबल होंगे। तो मेरे इस क्वेश्चन पर उनका आंसर ये था कि इन केस के अगर आपके साथ कोई प्रॉब्लम आती है विद इन 2 वीक्स आपको जो है पार्ट्स अवेलेबल करके देंगे। तो फ्रेंड्स, आपका इस बारे में क्या कहना है नीचे मुझे कमेंट्स करके जरूर बताना है। प्राइस के बारे में आपकी क्या राय है नीचे कमेंट्स जरूर कीजिए, अपनी राय से मुझे आगाह कीजिए। और वीडियो अच्छी लगी, रिव्यू अच्छा लगे तो कर दीजिए लाइक और दिखा दीजिए अपना प्यार। और लास्ट में आपका होस्ट असलान अहमद आपसे इजाजत चाहेगा इस दुआ के साथ कि अल्लाह आपको हमेशा खुश रखें, मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा, अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।